मित्रों प्रणाम। आज की कथा का शीर्षक है भगवान राम ने कैसे दिया कुत्ते को न्याय। ये उस काल की बात है जब भगवान राम का राज्याभिषेक हो चुका था और राम दरबार लगा हुआ था। जब सब चले गए, भगवान राम को अनुभूति हो रही थी कि बाहर कोई है। भगवान राम ने भेजा लक्ष्मण जी को। जब लक्ष्मण जी वापस लौट कर आए तो उन्होंने कहा कि हे प्रभु, बाहर तो सिर्फ एक श्वान है और कोई भी नहीं है। तो आप भगवान ने कहा कि तुम उस श्वान को अंदर बुला कर लाओ। जैसे ही श्वान यानी कुत्ते को बाहर से भगवान के आदेश से लक्ष्मण जी अंदर लेकर आए तो कुत्ते ने भगवान राम से कहा कि हे प्रभु, मैं आपके शरण में हूँ, मैं आपसे न्याय की उम्मीद रखता हूँ कि हे प्रभु, मैं अपने रास्ते पर चल रहा था, सामने से एक भिक्षुक आया और उसने मेरे सर पे प्रहार किया है और मेरे माथा फोड़ दिया है। तो मैं चाहता हूँ कि आप उसे सजा दीजिए। भगवान ने अपने सेवकों को बुलाया और भिक्षुक की तलाश में उनको भेज दिया। वो भिक्षुक जो बाहर घूम रहा था उसको पकड़कर सब दरबारी जब वहाँ लेकर आए तो उन्होंने उस भिक्षुक से पूछा कि आपने इस कुत्ते को क्यों मारा। उन्होंने कहा कि हे प्रभु, मैं अपने रास्ते पर जा रहा था, ये श्वान मेरे बीच में आ गया रास्ते के और मुझे इस पे क्रोध आ गया और मैंने इसका डंडे से सर फोड़ दिया। आप मुझे दंड दीजिए। भगवान राम ने कहा कि देखिए, नीति शास्त्र के अनुसार भिक्षुक को हम दंड नहीं दे सकते, क्योंकि अर्थदंड, इस कार्य के लिए अर्थदंड दिया जाता है और आप पहले ही भिक्षुक हैं तो आपको अर्थदंड मैं कैसे दे सकता हूँ। भगवान ने श्वान से पूछा, हे श्वान, तुम बताओ कि इसको क्या दंड देना चाहिए। श्वान ने कहा कि हे प्रभु, मैं चाहता हूँ कि आप इसको कलिंजर का मठाधीश बना के भेज दें। कलिंजर एक जगह है जहाँ मठ की स्थापना हुई है। तो भगवान ने जब ये उस श्वान की इच्छा सुनी, भगवान ने कहा तथास्तु और अपने सेवकों को बुलाया तथा उसको ये बोला कि आप इनके लिए हाथी का प्रबंध कीजिए और इनको मठाधीश बनाकर वहाँ भेज दीजिए। जैसे ही उसको मठाधीश बनाकर भगवान ने वहाँ से भेज दिया तो सभी दरबारियों के मन में ये बात उठने लगी कि हे प्रभु, आपने इसको न्याय दिया है या उपहार दिया है। तो भगवान ने श्वान से ही कहा, हे श्वान, आप ही अब बताइए कि आपने इसको ये दंड क्यों दिलवाया। तो श्वान ने कहा, हे प्रभु, मैं भी पिछले जन्म में कलिंजर मठ का मठाधीश रहा हूँ और आज मुझे श्वान योनि में आना पड़ा है। मैंने कलिंजर मठ में रहकर नाना प्रकार की संपत्तियों का उपभोग करा। सब लोगों ने जो मुझे दान किया वो मैंने सब उपयोग करा, लेकिन नित्य कर्म, भगवान की पूजा और सब करने के बाद भी मुझे श्वान योनि में जन्म मिला है। तो इसका सोचिए प्रभु क्या होगा कि जो खुद पहले ही इतना क्रोधी है उसको तो जने कौन सा जन्म मिलेगा। तो भगवान ने ये अपने दरबारियों से कहा कि आप देखिए कि ये श्वान जो बात कह रहे हैं ये बात बड़ी सत्य है। आप लोग भी ध्यान से सुनिए कि अपनी जो आजीविका का साधन आप लोग करते हैं, आजीविका जो आप उत्पन्न करते हैं, धन कमाते हैं, उसमें से 10वां भाग 1/10 भाग धार्मिक कार्यों के निमित्त आपको दान करना चाहिए। यदि जो व्यक्ति ऐसा कार्य नहीं करता है वो आके जाके श्वान योनि में ही जन्म लेता है। तो ये थी आज की कहानी। पसंद आए तो आप इसको सब्सक्राइब भी कीजिए। आज्ञा दीजिए मित्रों, नमस्कार।